सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल विद अनदर न्यू वीडियो। सो गाइस, आज का जो वीडियो है ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप लोगों के लिए, क्योंकि मैं आज वीडियो बना रहा हूँ अपने हेलमेट से रिलेटेड कि हेलमेट में विंड नॉइज़ को आने से आप लोग किस तरीके से रोक सकते हो। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि हम क्या ऐसा जुगाड़ कर सकते हैं कि हमारे हेलमेट में जो विंड नॉइज़ आता है ये कम हो जाए या बिल्कुल ख़त्म हो जाए। 100% तो ख़त्म नहीं होता, लेकिन 99% आप इसको रोक सकते हो इस तरीके का जुगाड़ करके, जो मैं आपको आज दिखाऊंगा। तो मैं चलता हूँ सीधा अपने हेलमेट को दिखाता हूँ आपको कि मैं आज क्या जुगाड़ कर रहा हूँ। आप सेम चीज़ अप्लाई करके अपने हेलमेट में आप भी विंड नॉइज़ की प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकते हो। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। सो गाइस, अब हम आ गए हैं अपने हेलमेट के साथ में। तो ये मेरा आप देख सकते हो, ये मेरा SMK का हेलमेट है जिसको पहन के मैं अपनी मोटो व्लॉग सारे बनाता हूँ। ठीक है, और अगर मैं आपको और नज़दीक से दिखाऊँ तो आप इसमें देखिए बैक साइड में, ये देखिए गाइस, इसका जो चिन पैड है ना बहुत छोटा है देखिए। और मैंने ये हेलमेट में जो ये माइक है वो यहाँ पे एक छोटा सा पिन होल करके और इसके अंदर से यहाँ पे लगा रखा है। ठीक है, तो इसकी वजह से ना मेरी वीडियोस में कई बार आपको साउंड जो है वो सरप्रेस्ड सी दिखाई देगी, सुनाई देगी आई मीन। तो मैं बस इसको ठीक करने के लिए आज ये जुगाड़ कर रहा हूँ, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगा। और दूसरा एक इसमें ये भी बेनिफिट है कि इससे आपका वीडियो में जो साउंड प्रॉब्लम होती है, जैसे विंड नॉइज़ आती है जब आप मोटो व्लॉगिंग कर रहे होते हैं, तो वो भी आपकी काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। ठीक है, तो इसके लिए मैंने एक जो जुगाड़ किया है वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो छोटा सा इसमें चिन पैड है ना, और अगर आप ये SMK के हेलमेट जो मैंने ले रखा है, ये हेलमेट मेरे को पड़ा था, ये देखो आप देख सकते हो। हेलमेट तो एकदम बढ़िया है, 3900 का पड़ा था मेरे को ये। लेकिन इसमें बस एक ही जो प्रॉब्लम मेरे को लगती है वो सिर्फ इस चिन पैड की है, क्योंकि ये काफ़ी छोटा है ना। और ये अगर आप दूसरे हेलमेट्स में देखेंगे जो 6000 तक के आते हैं, जो MT वगैरह में आपने देखे होंगे, तो उसका जो चिन पैड है वो यहाँ तक आता है। ठीक है, तो यहाँ से लेके इतना पूरा ये यहाँ तक कवर कर देता है, और यहाँ से इतना पूरा इतना चौड़ा होता है वो। तो बस यही जुगाड़ आज मैं भी अपने हेलमेट में आपको करके दिखाऊंगा कि आप कैसे कर सकते हो। उसके लिए देखो गाइस, ये एक छोटा सा कपड़ा है जो मैंने लिया है अपने नज़दीकी मार्केट में जाके, टेलर शॉप से। तो आप लोग भी वहाँ से जाके ले सकते हो इस तरीके का कपड़ा। ये सिमिलर होता है जो आपका चिन पैड में लगा हुआ है, ठीक ऐसा ही कुछ कपड़ा होता है। ये देखिए, आपको थोड़ा सा डिफरेंस तो होगा क्योंकि ये सेम कपड़ा तो नहीं मिलेगा, ये थोड़ा जाली वाला है। ठीक है, तो अगर आप इस तरीके का कपड़ा जुगाड़ कर सकते हो अपने नज़दीकी मार्केट से, टेलर वेलर की दुकान से, या किसी ऐसे शॉप से जहाँ पे आपको कट पीस वगैरह मिलते हैं, तो वहाँ से आप लेकर और फिर अपने टेलर से इसको स्टिच करवा सकते हैं कुछ इस तरीके से। ठीक है, कुछ इस तरीके से ये यहाँ तक आ जाएगा। ये मैं अभी करवाऊँगा, फिर करवा के आपको एक बार दिखा दूँगा कि कैसे होता है। देखो कुछ इस तरीके से हो जाएगा ये। ठीक है गाइस, तो और ये पूरा आपका जो चिन को है यहाँ तक कवर कर देगा। और देखिए इसके नीचे यहाँ पे आप माइक लगा सकते हो। सो गाइस, अब मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। ये देखिए, अगर आपको दिख रहा होगा तो यहाँ पर ना एक स्क्रू के लिए जगह दी हुई है, यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है। तो अगर आप इस स्क्रू को किसी पेचकस से अगर निकाल सकते हैं तो आप निकाल लीजिए। तो ये जो पूरा आपका कवर है ना, ये वाला चिन पैड का, ये बाहर निकल कर आ जाएगा। एक आपका स्क्रू यहाँ दिया हुआ है और एक देखिए यहाँ दिया हुआ है। ये डबल टेप मैंने लगाया था पहले, क्योंकि मैंने यहाँ पे पहले अपने माइक को प्लेस किया हुआ था, लेकिन विंड नॉइज़ की प्रॉब्लम थी, इसलिए फिर मैंने उसको चेंज करके यहाँ पे किया हुआ है साइड में। तो इसलिए अभी ये टेप मैंने निकाला नहीं, अभी मैं इसको निकाल दूंगा। देखिए अगर आपको दिख रहा होगा तो एक स्क्रू यहाँ है और एक स्क्रू वहाँ। इन दोनों स्क्रू को अगर आप ओपन कर लेंगे तो ये चिन पैड आपका बाहर आ जाएगा। सो गाइस, अब मैं आप लोगों का इसका फाइनल लुक चेक करा रहा हूँ, तो चेकआउट करो और बताओ कि आपको कैसा लगा। सो गाइस, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, ये मैंने लगा दिया यहाँ पे। थोड़ा पफ सा हो गया, कोई दिक्कत नहीं, इसको बाद में दोबारा से एडजस्ट कर लूँगा मैं। और देखिए पुराना वाला चिन पैड यहाँ तक आ रहा था, और मैंने ये जो नीचे से लगा के इसको एक्स्ट्रा बढ़ाया यहाँ तक। तो उसके बाद में अब हम देखेंगे जो आने वाले जो व्लॉग्स होंगे उसमें जो विंड नॉइज़ है वो कितना रिड्यूस हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो वो आप लोग चेकआउट ज़रूर कर लेना ताकि आपको भी क्वालिटी का पता चल जाए। ठीक है,
और अब आप लोगों की बारी है कि आप लोग मुझे अपने फीडबैक कमेंट बॉक्स में दें। तो होप करता हूँ गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो क्या करना है, एक लाइक और कमेंट ज़रूर कर देना। मिलता हूँ आपसे एक नए ब्लॉग में एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टाटा बाय बाय।